अस्सलाम वालेकुम। मेरे पास आज नोकिया 150 मॉडल आया है TA1190। इसके अंदर इशू ये था कि इसका जो मेन्यू बटन था, मेन्यू, राइट, ये बैक की और ये गो टू वाला बटन, ये 4 बटन इसके वर्क नहीं कर रहे थे। अभी समय पहले मैं आपको इसका पूरा कीपैड एक मरतबा चेक करवा देता हूँ। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 स्टार 0 हैश। ये बटन तो पहले भी वर्क कर रहे थे इसके, ठीक है। ये बैक की नहीं चल रही थी, ये देखें अल्हम्दुलिल्लाह बैक की का हमने काम किया है, ओके हो गया। ये ऑन ऑफ बटन, कॉल बटन, गो टू बटन, फिर ये मेन्यू बटन। मेन्यू बटन भी पहले नहीं चल रहा था, गो टू बटन भी नहीं चल रहा था। ये डाउन, राइट, लेफ़्ट, अप, ये आपके सामने सारे बटन इसके वर्क कर रहे हैं। तो अभी हम आपको बताएंगे कि ये फॉल्ट हमने कैसे क्लियर किया। तो उनको बार बार ऑफ कर लेते हैं। ये बोर्ड को हम बाहर निकाल लेते हैं केसिंग से। अभी अगर आप ये देखें कि इसका ये जो गो टू वाला बटन है, बैक की है, और ये मेन्यू बटन और राइट बटन, ये चारों बटन जो हैं ये आपस में कनेक्ट हैं, ठीक है। इसके ये बाहर वाले जो पॉइंट हैं, ये गो टू का, ये मेन्यू बटन, राइट और ये बैक की, ये बाहर वाले पॉइंटों के इसके अंदर वोल्टेज नहीं आ रहे थे, और ये बाहर वाले पॉइंट चारों आपस में अटैच हैं। तो ये कैसे क्लियर हुआ हमारा फॉल्ट, ये आप देख सकते हैं कि ये पावर आईसी है। इसका पावर आईसी के बिल्कुल साथ ही ये 2 पॉइंट बने हुए हैं। आप अगर देखें तो ये आईसी के बिल्कुल साथ ही 2 पॉइंट बने हुए हैं, ठीक है। ये पॉइंट के बिल्कुल सामने पावर आईसी के नीचे दूसरा पॉइंट है, ये कीपैड का जो मैंने आपको बताया फॉल्ट। तो ये दूसरे पॉइंट से मैंने जंपर उठा के साथ ही ये जो 2 पॉइंट बाहर आपको नज़र आ रहे हैं इसके साथ मैंने अटैच कर दी जंपर वायर। तो हमारा फॉल्ट जो है वो क्लियर हो गया। अभी मैंने पिछली वीडियो में भी आपको बताया था कि पावर आईसी के नीचे से जंपर उठाना कोई मुश्किल काम नहीं है। इजीली आप क्या करेंगे कि जंपर वायर को लेंगे, ऐसे जंपर वायर को आपने जहाँ जंपर लगाना चाहते हैं वहाँ आप आईसी के नीचे हल्का सा जंपर वायर को टच करेंगे, और काविया जो है वो आपने आईसी के ऊपर नहीं रखना, जंपर वायर के ऊपर रखना है। जंपर वायर पहले आपने सोल्ड कर ली, सोल्ड करने के बाद आपने जब काविये को जंपर वायर के ऊपर रखेंगे तो जो सोल्डिंग पिघलने की वजह से हमारा जंपर जो है वो खुद ब खुद आईसी के नीचे लग जाएगा। तो जंपर लगाने का ये बहुत आसान तरीका है। आपने जहाँ भी जंपर लगाना है, जंपर वायर पहले ही आपने सोल्ड कर लेनी है। सोल्ड करने के बाद आपने जहाँ जंपर लगाना है वहाँ पे जंपर वायर को रख के काविये को आपने हल्का हल्का सा जंपर वायर के ऊपर लगाना है, टच करना है, तो आपका जो है वो जंपर इजीली लग जाएगा। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारा फॉल्ट ऐसे क्लियर हो गया है। अगर आपके फ़ोन में भी ऐसे कोई इशू आता है तो ऐसे आप जंपर लगा के अपने फॉल्ट को क्लियर कर सकते हैं।